वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ये सब वॉशिंग मशीन कार्ड बनाना सिखाऊंगी। तो चलते हैं कार्ड बनाते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि इससे मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहेगी। तो सबसे पहले मैंने एक स्क्वायर कट कर लिया था। इस कार्ड को फोल्ड कर लेते हैं। फिर उसके ऊपर मैंने एक छोटा सा बटन का पोर्शन रख के उस पर मार्किंग कर दिया। और यहाँ पर मैंने एक सर्किल हाफ करके हाफ फोल्ड करके वो लगा दिया, ताकि ये ऐसे हमें वॉशिंग मशीन का डोर ओपन हो। और यहाँ पर मैंने एक छोटू सा ड्रेस कट कर लिया है ड्रॉ करके। और ये ड्रेस हम थोड़ा सा ये ड्रेस कट कर लिया मैंने। और अब हम इसको स्टिक कर देंगे। फिर हम अंदर का जो हमारा कार्ड है वो स्टार्ट करते हैं। हमारा कार्ड आज बहुत इजी सा कार्ड है। तो ये ड्रेस है और अब ये इसके यहाँ स्टिक कर दें। ये स्टिक कर देंगे यहाँ पर। ओके, तो अब ये स्टिक हो गया और बस इसको बंद। और अब इसके अंदर आ जाते हैं कि अब हमने अंदर कैसी डिज़ाइन करनी है, क्योंकि ऊपर से तो बहुत प्लेन है। तो हमने यहाँ पर एक हार्ट कट करा है, जैसे बड़ा सा हार्ट कट किया था, उसके सेंटर में से हार्ट कट किया था। जो कल मैंने आप लोगों को हार्ट बनाना सिखाया था, ये उसी में से निकला था। तो ये मैंने वही यूज़ करेंगे। ये मैं यहाँ पर लगाऊंगी। तो इसको थोड़ा सा शॉर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा सा बड़ा है। तो यहाँ से मैं इसको स्टार्ट करती हूँ कटिंग करना। ऐसे ये मैंने इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर। ओके गाइस, तो अब हम इसको स्टिक करेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पर ले ली है ग्लू। और ग्लू स्टिक की हेल्प से हम इसको स्टिक कर देंगे। और मैं इसको थोड़ा सा टेढ़ा करके स्टिक कर रही हूँ। आप लोग चाहें तो पूरा सीधा भी कर सकते हैं। ये पता नहीं क्यों ऐसे ये हो गया हमारा स्टिक। तो ये हमने हार्ड स्टिक कर लिया। इसके अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं। और मैंने अब मार्कर ले लिया है और बस मैं इसको थोड़ा सा अंदर से आउटलाइन करूँगी। आउटलाइन हमने इसको अंदर से कर दिया। आप चाहें तो बाहर से भी कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ मुझे अंदर से ही करना था, तो मैंने इसको। और अब इसके ऊपर हम कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा सा प्लेन सा बनाना था। तो ये हमारा बन गया। बस हम इसके ऊपर एक कलर की मैंने ले लिया यहाँ पर शीट, और उसको कर लिया है 4। और जिससे हमने ये सर्किल काटा था, उसी से हम ये एक और सर्किल काटेंगे। तो हमने हाफ फोल्ड कर लिया और हम हाफ का ही पार्ट रख के इसको काटेंगे। और इसको भी हमने ऐसे भी करना। ये यहाँ पर हमने ऐसे करके बना लिया है, क्योंकि अब हम इसको थोड़ा सा फिनिश कर देंगे। अब हमने सीजर ली। सीजर से हम इसको जल्दी से हमने इसको कट कर लिया। अब हम इसको इधर से भी कट कर लेंगे, ताकि ऐसा
अब ये हमने कट कर लिया, तो हमने कट कर लिया, तो ये हमारा सर्किल हमें कट गया, मिल गया। और अब मैं इसको लगाऊंगी इसके ऊपर, सही। तो हम इसके ऊपर लगाएंगे, तो ये आधा तो आउटलाइन होगा, हम इसको पूरा आउटलाइन करेंगे जल्दी। तो यहाँ पर मैं इसको आउटलाइन कर लिया, बस ये थोड़ा सा रह गया। तो हमारी ये भी आउटलाइन हो गया है ऑलमोस्ट। अब बस हम इस पर ग्लू लगाएंगे और स्टिक कर देंगे इसको। यहाँ हमने इसके गोल घुमा के ये ग्लू लगा दिया। अब हम इसी को इसके ऊपर स्टिक कर दिया। ओके, तो हमने स्टिक कर दिया। और इसके अंदर हम कुछ भी लिख सकते हैं, हैप्पी बर्थडे, एनीथिंग जो आपने लिखना हो। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब टू माय चैनल। तो चले, तो अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।